हेलो सांग मैंने आज आम गोटे रिपेयरिंग काम बाहरी आमको सार 1 वीक तले कॉल करते एक्चुअली सीसीटीवी कौन चलू ना दुईटा कैमेरा से आम सार को कहूँ सार 1 वीक पर आम कम करूँ माने नेक्स्ट मंडे आम भी कम कर मे भी फाँका हो तो से आमर आज फाँका अच्छी बोली आम सार को आज कॉल कर जनइलु सार आज आम आप घर को जाऊँगी जहाँ भी आपंकर सीसीटीवी प्रॉब्लम अच्छी सबकि आम प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करके आसबू तो सार आमको हाँ कह आम आम दुकान बाहरिलु सीसीटीवी केबल जहाँ भी इंस्ट्रूमेंट अच्छी आमर सीसीटीवी कैमेरा कनेक्टर वगैरह जहाँ भी अच्छी सब कुछ नहीं आम बाहरिलु आमर दुकान एड्रेस एक्चुअली रोची रेमुना गले इन फ्रंट ऑफ फिश मार्केट जानूगंज रोड बालेश्वर आईटी सॉल्यूशन ना रे मो दुकान अच्छी एक्चुअली तो आपण मानक भी मुझे डिस्क्रिप्शन में मैप लोकेशन देदेवी एंड कॉन्टैक्ट नंबर भी देदेवी आपन जदि चाहिए भी डायरेक्ट गूगल मैप लोकेशन खोलिक आसीपारे नहीं तो कॉन्टैक्ट नंबर कॉन्टैक्ट करेंगे बेस्ट सर्विस की बेस्ट प्राइस नहीं हो सीसीटीवी लगेबार थो कौन भी कंप्यूटर काम जहाँ भी एक्सजेड हो कॉल करें रोम रोम भाइयों सिस्टम पार देंगे।
देखिपे जमीक आम आसिक सबरपुर ब्रिज पाखापाखि पहुँची गलुनी एबे रेलवे गेट टे पड़ी ट्रेन जेहेतु आगु आसूची से वेट कर उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। आमे माने एबे हम लोकेशन ले पहुंची जाइछु तो एबे आमे माने काम स्टार्ट करिवु देखो काम केमतिया कोन होची। देखो आपण आईटीआई फील्ड रे सब नीट एंड क्लीन होची एथिपई कि आईटीआई एक्सपो आगो अच्छी देखि पारते केमती पड़ियाटी एबे क्लीन हो जाइए आपण मानकर। चलतु आम आम काम करूँ से काम भी करती। देखो जमीक आमर कम सरीगलानी तो डिस्प्ले भी मुझे देखा दूसरी देखो एपटे सब गुड़ा कैमेरा पूरा ओके हो जाइए। तो आम मैंने घर को जावाई रेडी हेलुनी। ठीक अच्छे आम मैंने चलू नेक्स्ट ब्लॉग देखा आपण मान सहित। ठीक है से पर्यंत आमर चैनल टी सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर कर दिखाँ।